নমস্কার, শুভ সকাল সবাইকে। আমার এবং আমার পরিবারের তরফ থেকে শুভ নববর্ষের প্রীতি ও শুভেচ্ছা। আপনারা সবাই ভালো থাকবেন, সুস্থ থাকবেন এবং সবাইকে সুস্থ রাখবেন। আশা করি আমাদের আগামী দিনগুলো আরও অনেক ভালো হবে, অনেক উজ্জ্বল হবে। আমরা যেই পরিস্থিতির মধ্যে দিয়ে যাচ্ছি সেটা খুব তাড়াতাড়ি আমরা ওভারকাম করতে পারব। সো হ্যালো এভরিবডি, ওয়েলকাম ব্যাক টু দ্য চ্যানেল, ওয়েলকাম টু আ নিউ ডে, আ নিউ স্টার্ট অ্যান্ড আ নিউ ব্লগ। সো আজ হ্যায় বহুত হি খাস দিন, ক্যোঁকি আজ হ্যায় বেঙ্গলি নিউ ইয়ার। সো বেঙ্গলি মে জিসকো হাম বোলতে হ্যায় পয়লা বৈশাখ, নববর্ষ। সো ইসলিয়ে মানে মেরা জো ব্লগ হ্যায় মানে বেঙ্গলি সে স্টার্ট কিয়া হ্যায়, দ্যাট ইজ মাই মদার টাং অফ কোর্স। সো ইয়েস, জো সিচুয়েশন হ্যায় অভি পুরে ওয়ার্ল্ড কা, তো এসে তো কুছ খাস তরিকে সে মানানে কা ইচ্ছা ভি নেই হ্যায়। আই ফিল কি জো ভি বেঙ্গলিজ হ্যায় কিসি কো ভি ও ইচ্ছা নেই হতি কি ম্যাম আজ পয়লা বৈশাখ হ্যায় কুছ গ্র্যান্ড তরিকে সে মানাও। হ্যাঁ, জো রিচুয়ালস হ্যায় ও তো ফলো করনা হ্যায়, তো ইসলিয়ে কল মানে সংক্রান্তি ভি ফলো কিয়া হ্যায়, লাইক রিচুয়ালস থোড়া বহুত ফলো কিয়া হ্যায়। আজ পয়লা বৈশাখ কা কুছ খাস রিচুয়াল নেই হ্যায়, সিফ নয় কপড়ে পহনতে হ্যায়, আচ্ছা আচ্ছা খানা খাতে হ্যায়, মিঠাই খাতে হ্যায়, বহুত সারে সুইটস, রসগোল্লা, মিষ্টি, দই, মাছ, মাংস, লাইক ফিশ, চিকেন, এসে মটন, এসে সব লাইক বহুত আচ্ছা আচ্ছা খানা খাতে হ্যায়। তো ও ভি করনে কা মন নেই হ্যায়, লেকিন থোড়া বহুত তো করনা পড়তা হ্যায় আপনে ফ্যামিলি কে লিয়ে অর পজিটিভ রহনে কে লিয়ে। হমে পজিটিভ রহনা হ্যায় ইস ওয়াক্ত, জিতনা সে জিতনা হো সকে আগর হম পজিটিভ রহনা, তো এসে লকডাউন কে সিচুয়েশন মে হম লোগো কে লিয়ে ইয়ে ইজি হো জাতা হ্যায়। আগর হম নেগেটিভিটি আপনে দিমাগ মে লায়ে তো এনজাইটি শুরু হো জায়েগা। সো ইসলিয়ে আই অলওয়েজ আই মি অ্যান্ড মাই হাজবেন্ড অলওয়েজ লাইক এসে হ্যায় কি হম লোক পজিটিভ রহেঙ্গে। সো বস আজ নয় নয় কপড়ে তো নেই পহনে বালে, লেকিন ইয়া থোড়া বহুত কুকিং তো মে করুঙ্গি, ক্যোঁকি কুকিং কা মেরা শখ হ্যায়। সো সুবহ কা জো ব্রেকফাস্ট হ্যায় উতনা হেভি হম লোক নেই করতে, লাইক মে ওটস লেতি হুঁ ইয়া ফ্রুটস লেতি হুঁ, সৌগত কবি কবি চায়, বিস্কিট, ফির আগর সুপি নুডলস হো ও লে লেতা হ্যায়, প্যানকেকস, এসা হোতা হ্যায় হমারে। লেকিন আজ জো কি পয়লা বৈশাখ ইয়ানি নববর্ষ হ্যায়, সো ইসলিয়ে হমনে সোচা কি আজ লুচি আলুর দম, জো বেঙ্গলি কা অথেন্টিক ব্রেকফাস্ট হোতা হ্যায় ও করেঙ্গে। আলু ভি লাইক পোটেটোস ভি ঘর মে হ্যায় অর পুরি বানানে কে লিয়ে জো ম্যাদা ও ভি ঘর পে হ্যায়, সো ইসলিয়ে মানে সোচা ইয়ে ইজি হ্যায় অর কমন ইনগ্রিডিয়েন্ট হ্যায় সো বানা লেতে হ্যায়। সো চলিয়ে মেরে কিচেন মে অর দেখিয়ে কি মে মেরে তরিকে সে ক্যাসে চটপট চট জলদি জিসকো কেতে আলুর দম বানাতি হুঁ, লাইক দম আলু বানাতি হুঁ, আর উসকে সাথ গরমা গরম ফুলকা হুয়া পুরি। সো চলিয়ে, আর হ্যাঁ প্লিজ মেরে চ্যানেল কো সাবস্ক্রাইব করনা মত ভুলিয়ে, প্লিজ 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 ডু সাবস্ক্রাইব মাই চ্যানেল অ্যান্ড ডু কমেন্ট বিলো কি মে কেসা কন্টেন্ট দে রহি হুঁ, মেরা কুকিং কেসা লগ রহা হ্যায় আপ সবকো, প্লিজ কমেন্ট বিলো। আর ইয়েস অফকোর্স মে উইশ কিয়া হ্যায় তো আপ লোগ ভি মুঝে উইশ জরুর করনা। ওকে চলিয়ে মেরে কিচেন, ये देखिए वो सारे सब्ज़ी जो कल सौगत ने सब्ज़ी मंडी से लाए हैं, लाइक वेंडर्स, लोकल वेंडर्स से लाए हैं। सो ये सारे मैंने जस्ट रनिंग वाटर में वॉश करके इसको रात में ही यहाँ पर सूखने के लिए दे दिया था, और फैन चल रहा है, ये लगभग सूख चुका है। अभी मैं इसको जिप लॉक बैग में रख के इसको फ्रिज में स्टोर करने वाली हूँ। ये सारे सब्ज़ी है पूरे वीक के लिए, और भी है जो फ्रिज में मैंने ऑलरेडी स्टोर कर लिया है। और मैं सुबह दिखा देती हूँ, सब लोग अपने अपने काम में बिज़ी है, कोई भी नहीं है अपने, कोई भी नहीं है। और देखिए मेरे घर का हालत, मैं अभी सब कुछ समेटने वाली हूँ। द
दम आलू या आलूर दम बनाने के लिए हमें जो चाहिए वो है आलू यानी पोटैटोस। यहाँ पे मैंने 6 पीसेस पोटैटोस कट किया है छोटे छोटे। फिर हमें चाहिए फाइनली चॉप्ड ऑनियन, ऑनियन पेस्ट, जिंजर सॉरी गार्लिक पेस्ट, जिंजर यहाँ पे मैं यूज़ नहीं करने वाली, ग्रीन चिलीज, 2 रेड चिली होल, कासुंदी, यहाँ पे मैं लोकल कासुंदी यूज़ कर रही हूँ, जीरा पाउडर, सूखे मसाले के लिए हमें चाहिए सरसों यानी मास्टर्ड सीड्स, शाही जीरा, रेड चिली पाउडर एंड टर्मरिक पाउडर। सो चलिए कुकिंग शुरू किया जाए। तो पहले मैं आलू को फ्राई कर लूँगी। यहाँ पे मैं आलू को फ्राई कर रही हूँ, थोड़ा सा नमक लाइक पिंच ऑफ सॉल्ट, टर्मरिक पाउडर और पिंच ऑफ जीरा पाउडर के साथ, ताकि जीरा का एक अच्छा सा फ्लेवर भी आलू में आ जाए और खाने में भी स्वादिष्ट हो। फिर आलू फ्राई होने जाने के बाद मैं एक बोल पे आलू को उठा रही हूँ। आलू को उठा के मैंने अभी गरम तेल पे दे दिया है सूखी लाल मिर्च लाइक रेड चिली एंड बे लीव्स। फिर मैंने दे दिया है थोड़ा सा शाही जीरा और मास्टर्ड सीड्स। फिर मैंने इसको अच्छी तरह से स्टीर कर लिया है। अभी मैंने दे दिया है फाइनली चॉप्ड ऑनियन, फिर मैंने इसे स्टीर कर लिया है। अभी मुझे देना है ऑनियन पेस्ट जो कि मैंने फाइनली पेस्ट करके रखा था, सो मैंने अभी ऑनियन पेस्ट दे दिया है। फिर मैंने दे दिया है टर्मरिक पाउडर, थोड़ा सा रेड चिली पाउडर, देन क्यूमिन पाउडर दैट इज़ जीरा पाउडर। फिर अच्छे से इसको स्टीर करना है। फिर एक स्क्रैचर में ग्रीन चिलीज़ को घिस के मैं अभी दे रही हूँ। इससे क्या होता है, ग्रीन चिलीज़ का जो रॉ फ्लेवर है वो सब्ज़ी में आ जाता है। सो रॉ फ्लेवर रखने के लिए मैंने ग्रीन चिलीज़ में अभी स्क्रैचर से मैंने ग्रीन चिलीज़ घिस के दिया है। अभी मैं इसमें दे रही हूँ कसौंदी। कसौंदी देने से जो दम आलू है उसका फ्लेवर कुछ अलग होता है और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है गाइस। और अभी मैंने थोड़ा सा पानी दे दिया है ताकि मसाला जो है वो जले ना, और मैं अच्छे से मैंने इस मसाले को लिया है। और अभी मैंने 1 टेबल स्पून नमक दे दिया है। अभी फिर मैंने आलू को दे दिया है ताकि आलू में जो मसाला है वो अच्छे से घुल मिल जाए, वो अच्छे से आलू में आ जाए वो मसाले। फिर मैंने पानी दे दिया है और अच्छे से इसको स्टीर कर लिया है। फिर कुछ ही देर ऐसे रखने के बाद मैं इसको कवर कर दूंगी और फिर बन जाएगा हमारे दम आलू। जब तक दम आलू बन रहा है मैंने यहाँ जो पूरी है उसके लिए डो तैयार कर लिया है, और वही सेम इंग्रेडिएंट नमक, पानी और नरम होने के लिए थोड़ा सा ऑयल के साथ मैंने इस डो को बना लिया है। सो अभी तेल भी गर्म हो चुका है और मैं यहाँ पे किचन काउंटर टॉप में ही पूरियों को बेलना स्टार्ट कर दिया है ताकि जल्दी जल्दी से हो जाए। और यहाँ पे मैं आज 7 to 8 पूरीज बनाने वाली हूँ, क्योंकि पता नहीं अगर टेस्ट अच्छा आ जाए तो ज़्यादा भी खा सकती हूँ, और सौगत तो हमेशा 4 पूरी खाते हैं। सो या मैं अभी स्टार्ट कर लिया है पूरी बनाना। सो बस पूरी बन जाए और बस आलू के साथ मॉर्निंग ब्रेकफास्ट करेंगे, फिर लंच रेडी करेंगे। तो अब मैं पूरियों को तल रही हूँ, गरम तेल बहुत गरम है तो जल्दी जल्दी पूरी बन रही है। और अगर ऐसे ही हमारे लाइफ में सब कुछ फास्ट फास्ट होता तो कितना अच्छा होता है ना। तो अभी मैं देख रही हूँ कि सब्ज़ी हुआ कि नहीं, बिल्कुल बनकर तैयार है सब्ज़ी। सो यहाँ पे बन चुका है हमारे पूरी और दम आलू और आलू दम जो भी आप बोले। ये है सौगत का प्लेट, ये है मेरा प्लेट और ये है दम आलू। मेरा किचन बिल्कुल मेस है,
ये देख सकते हैं। सभी मुझे ये सारे क्लीन करने हैं। सभी मेरे जो किचन है वो मैं क्लीन कर चुकी हूँ, देख सकते हैं ये सब मैंने क्लीन कर लिया है। और यहाँ पर है चिकन जो अभी स्वागत क्लीन करने वाला है, और सब कुछ मैंने क्लीन कर दिया है। और यहाँ पे मैंने बर्ड्स को खाना भी दे दिया है, यानी राइस दे दिया है थोड़ा, अब वो लोग आके खाएंगे। सो दैट्स माय मॉर्निंग रूटीन, अभी शुरू होता है लंच टाइम। सो हमारे जो ब्रेकफास्ट है वो कंप्लीट हो चुका है, और दम आलू और पूरी बहुत बहुत टेस्टी हुआ था, ऐसा मेरा नहीं स्वागत का कहना है। सो अभी तो मैंने किचन समेट लिया है, लाइक मॉर्निंग रूटीन कंप्लीट हो चुका है इसलिए मैंने किचन को समेट लिया है, लाइक क्लीनिंग कर लिया है। अभी स्वागत जो है किचन में है क्योंकि वो चिकन वॉश कर रहा है, क्योंकि मैं चिकन वॉश नहीं कर सकती, फ़िश वॉश कर लेती हूँ, लेकिन चिकन अगर मैंने वॉश किया तो वो चिकन मैं खा नहीं पाऊँगी, इसलिए हमेशा स्वागत ही चिकन वॉश करती है। और आज स्वागत ही चिकन कुक करने वाली और मैं पुलाव करने वाली हूँ। सो लंच टाइम का जो रूटीन है वो अलग से एक वीडियो बनेगा, ये मॉर्निंग रूटीन। सो अभी मैं क्या करती हूँ, मैंने सब्ज़ी को भी समेट लिया है, तो अभी मैं आ चुकी हूँ मेरे बेडरूम के पास। सो मैं बेडरूम में जाके अभी मैं बेड को समेटने वाली हूँ और बेडरूम थोड़ा बहुत क्लीन करने वाली हूँ, लाइक डस्टिंग करने वाली हूँ। सो नाउ द मिशन इज बेड, चलो। सो आ चुकी हूँ मेरे बेड में, देख सकते हो मेरा बेड कैसा है, देखा पूरा, लाइक इट्स क्या हो, देखो टेबल देखो, देख सकते हो पूरा ऐसा चीज़ फैला हुआ है। सो अभी मैं सब कुछ क्लीन करने वाली हूँ। सो चलिए, एक्चुअली मेरे जो मोबाइल है वो थोड़े टाइम के लिए चार्ज ऑफ हो गया था। सो ये है मेरा बेड जो कि मैंने स्प्रेड कर लिया है, लाइक समेट लिया है, और ये टेबल भी थोड़ा बहुत मैंने समेट लिया है। ये जो वेयर्स है, मैं हमेशा स्वागत को बोलती हूँ उस वाले लाइक इस बॉक्स में रखने के लिए, लेकिन वो नहीं रखते क्योंकि इस बॉक्स में मेरे वेयर्स है। तो वो स्वागत का कहना है कि अगर मैं अपना ये सब वेयर्स ऑफिशियल, ये है ऑफिशियल वेयर्स, अगर मैं ये तुम्हारे वेयर्स के साथ रखूँ तो ये मिक्सअप हो जाता है, तो इसलिए वो इधर ही रखता है। ओके, सो मैंने ये थोड़ा बहुत समेट लिया है एंड यस। तो ये जो मॉर्निंग ब्लॉग है उसको मैं यही पे एंड करती हूँ, क्योंकि मैं लंच का अलग से एक ब्लॉग बनाने वाली हूँ, जो जिसमें आप लोग देखेंगे कि स्वागत चिकन कुक कर रहा है और मैं पुलाव करूँगी। सो मैं इलाबोरेटली तो मैं नहीं दिखाने वाली, क्योंकि चिकन कुक करना सबको आता है, क्योंकि ये नॉर्मल सा चिकन कौशा है, लाइक स्वागत के वर्ड में ये चिकन भुना है और मेरे वर्ड में ये चिकन कौशा है। पता नहीं क्या कौन सा चिकन बनने वाला है, लेकिन स्वागत जो भी बनाते हैं ना वो बहुत टेस्टी होता है, सुपर टेस्टी होता है। और मेरा जो पुलाव है वो नॉर्मल पुलाव है, ज़्यादा घी मैं नहीं डालने वाली आज। सो नेक्स्ट ब्लॉग में वो आपको देखने को मिलेगा। सो ये ब्लॉग मैं एडिट करके जल्दी से अपलोड कर देती हूँ ताकि आप सब लोग देख सको, और आप लोग भी बताना कि मॉर्निंग में आज आपने क्या ब्रेकफास्ट लिया है, और यस लंच में क्या लेने वाले हैं, डिनर क्या करने वाले हैं, कैसे आप अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ अपने जो ये पहला बैशाख है मना रहे हो, जो बंगाली व्यूअर्स है। और बस यही, टिल देन स्टे हैप्पी, स्टे हेल्दी, स्टे ब्लेस्ड एंड स्टे सेफ, एंड ये ब्लॉग कंटिन्यू होने वाला है। सो टाटा।